हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? मैं तो बहुत अच्छे हो। तो गाइस, आज का काम हमारा देख सकते हो। बीम शटरिंग हो गया हमारा कंप्लीट। कंप्लीट नहीं हुआ, अनकम्प्लीट है गाइस। देख सकते हो बीम शटरिंग। और नीचे देख सकते हो बीम का शटरिंग का जो साइड होता है, साइड को तेल मार के रेडी कर रहे हैं वो लोग। और देख सकते हो कैसे साइड ऊपर उठाया जा रहा है। अभी बीम शटरिंग हो जाएगा हमारा कंप्लीट। तो लॉन्ग वीडियो देखना चाहते हो तो मेरा फुल वीडियो देखना। अभी के लिए इतना ही। बाय बाय गाइस।